तो आज डॉक्टर साहब करेंगे इसका कैरोप्रैक्टिक। क्या डॉक्टर कैरोप्रैक्टिक करेंगे ना इसका, क्योंकि शेर का पैर जो है अभी तो भीगा हुआ है, लेकिन इसकी कैरोप्रैक्टिक करेंगे। इसको पकड़ के जो भी है इसको देख के, शेरा ऐसे नहीं करो बेटा, इसका पैर अभी भीगा हुआ है, इसका चेक करेंगे। डॉक्टर साहब चेक करेंगे, चेक करेंगे। आइए इसको थोड़ा सा देखिए, पैर, इसका पैर चेक कर रहे हैं अभी डॉक्टर साहब। इसका कैरोप्रैक्टिक हो रहा है अभी, बहुत अच्छा टूटा है, बहुत बेहतरीन। शेरा नहीं बेटा नहीं, प्यार कर रहे हैं हमको, बदतमीजी नहीं कर रहे, प्यार कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब अभी इसका एक पैर का भी कैरोप्रैक्टिक कर चुके हैं शेरा का, दूसरे पैर का भी होगा। शेरा अभी थोड़ा सा बहुत ज़्यादा खा लिया